बटुक एक प्रकृति प्रेमी भालू था जो हरे भरे जंगल के पास रहता था। उसे पेड़ों की छाया, फल और ठंडी हवा बहुत पसंद थी। एक दिन उसने देखा कि कुछ जगहों पर पेड़ कट गए हैं और गर्मी बढ़ गई है। पक्षियों को बैठने की जगह नहीं मिल रही थी। बटुक ने बच्चों को बुलाया और पेड़ लगाने का सुझाव दिया। उसने समझाया कि पेड़ हमें ऑक्सीजन देते हैं, बारिश लाते हैं और धरती को ठंडा रखते हैं। सबने मिलकर छोटे छोटे पौधे लगाए। उन्होंने रोज पानी दिया और उनकी देखभाल की। कुछ समय बाद पौधे बड़े होने लगे और जंगल फिर हरा हो गया। बटुक खुश हुआ और बच्चों ने प्रकृति की रक्षा का महत्व समझा। नैतिक, पेड़ लगाना धरती और जीवन दोनों के लिए जरूरी है।